आज हम बनाएंगे पालक पनीर, बिल्कुल क्विक एंड न्यू रेसिपी के साथ। फेस्टिव सीजन चल रहा है तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ पालक पनीर की रेसिपी शेयर की जाए, जो हम झटपट बनाएंगे, बहुत टेस्टी, बहुत हेल्दी। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल कोमल की चटपटी रसोई। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। यहाँ पर मैंने 1 किलो पालक लिया है, जिसको बहुत अच्छे से 3 से 4 पानी से वॉश करके उसको इस तरह से रफली काट लिया है, मोटा मोटा। फिर इसको हमें क्या करना है, हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेनी है और कढ़ाई में हम अपने पालक को इस तरह से ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने अभी गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया है। और अब हम इस तरह से एक टमाटर लेके उसको इस तरह से काट लेंगे। इसमें हमें 2 कट लगा देने हैं टमाटर में, और हम टोटल 4 टमाटर का यूज़ करेंगे इस रेसिपी में। इस तरह से हम, साथ ही बहुत क्विक रेसिपी है दोस्तों, इसे ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पर मैंने चारों टमाटरों में इस तरह से कट लगाकर इसमें रख दिए हैं। और साथ ही ली है मैंने 2 छोटे साइज़ की प्याज, जिसको अच्छे से मैंने छील कर वॉश कर लिया है। और साथ ही लेंगे 1 इंच अदरक का टुकड़ा, और मैंने 1 हरी मिर्च ली है जिसके 2 पीस कर दिए हैं। साथ ही जाएंगे इसमें 8 से 10 लहसुन की कली, और साथ जाएगा 1 तेज पत्ता। इसे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है हमारे पालक में। अब इसमें जाएगा 1 गिलास पानी। अब हमें गैस की फ्लेम को ऑन कर देना है और हाई फ्लेम पर हम इसको 10 मिनट तक बॉईल करेंगे। देखिए अभी 5 मिनट हुए हैं तो पालक थोड़ा सा हमारा सेटल डाउन हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, पालक को थोड़ा सा हम इस तरह से साइड कर देंगे, और जो ये टमाटर प्याज है ना, उसको हम इस तरह से नीचे पानी की तरफ कर देंगे, ताकि ये बहुत जल्दी से पक जाएं, अच्छे से गल जाएं। और इसे हम दोबारा से ढककर 5 मिनट के लिए पका लेंगे, मतलब टोटल 5-10 मिनट लगेंगे मुश्किल से। देखिए अब 10 मिनट हो चुके हैं, हमारे पालक, टमाटर, प्याज सब अच्छे से, बहुत अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब इसको हम प्याज टमाटर को एक प्लेट में निकाल लेंगे। हमें कुछ अलग से नहीं बनाना है, हम इसी तरह से साथ ही में सब कुछ बॉईल कर लेंगे। और मैं यहाँ पर अदरक भी निकाल रही हूँ, और इसका जो तेज पत्ता डाला था उसको हम रिमूव कर देंगे, हटा देंगे। आप चाहें तो लहसुन भी निकाल सकते हैं, नहीं तो आप पालक के साथ भी पीस सकते हैं। मैं लहसुन और जो हरी मिर्च डाली थी ना हमने, वो इसमें मैं पालक के साथ ही पीसूंगी। अब यहाँ मैंने एक बड़े से बाउल में ठंडा पानी ले लिया है, चिल्ड एकदम, और उसमें हम अपना ये गरम गरम पालक ऐड कर देंगे। ठंडे पानी में पालक डालने से हमारे पालक का कलर चेंज नहीं होता, एकदम ग्रीनिश रहता है और जल्दी से ठंडा भी हो जाता है। और जो हमारा ये पालक का पानी है, इसको भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, मतलब फेंकेंगे नहीं, इसको हम साइड में रख देंगे, इसका भी हम यूज़ कर लेंगे। अब यहाँ हम पनीर काट लेते हैं। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर का यूज़ किया है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, और अपने अकॉर्डिंग ही आप उससे शेप भी दे सकते हैं, छोटी बड़ी। मैंने इस तरह से पनीर को काट लिया है। अब जो हमने प्याज टमाटर बॉईल किए थे पालक के साथ, उसका हम इस तरह से ना टमाटर का छिक्कल रिमूव कर देंगे, हटा देंगे, यानी बहुत इजीली निकल जाता है, देखिए। और इसको मिक्सी जार में डालकर हम इसको पेस्ट बना लेंगे, पीस लेंगे। और फिर उसी जार में हम अपना पालक भी पीस लेंगे, इस तरह से बिल्कुल फाइन पीसना है। देखिए कलर कितना सुंदर लग रहा है हमारे पालक का। अब हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक का तवा लिया है, जिसमें मैंने 1 से 2 चम्मच सरसों का तेल डाला है, और इस तरह से ऑयल को हमें फैला लेना है। और जो मैंने ये पनीर काटा था ना, इसको हम हल्का सा सौते करेंगे। आप चाहें तो कच्चा भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप उसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, या मेरी तरह सौते भी कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। आप अगर थोड़ा सा हेल्दी वर्जन बनाना चाहें तो आप उसको कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इस तरह से सौते कर सकते हैं हल्के से ऑयल में। और मैंने साइड में यहाँ पर एक बोल में पानी गर्म होने रख दिया है, उसमें हल्का सा नमक ऐड कर दिया है। और पनीर को हमें बहुत ज़्यादा मैंने फ्राई नहीं किया है, बस हल्का सा एक साइड से ही हल्का सा स्पॉट आने तक इसको फ्राई करना है पनीर को। और अब हम इसे गर्म पानी में ऐड कर देंगे। पनीर गर्म पानी में डालने से बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, मेल्टेड माउथ हो जाता है, बहुत टेस्टी लगता है।
तो आप ये स्टेप बिल्कुल भी मिस ना करें अगर आप पनीर को फ्राई या सौते कर रहे हैं तो इस तरह से मैं पनीर को साइड में रख दूंगी। अब यहाँ पर मैंने सेम कढ़ाई ले ली है, उसमें हम डालेंगे 1 कड़छी सरसों का तेल। तेल को बहुत अच्छे से गर्म करना है। तेल गर्म होते ही इसमें जाएंगे, मैंने यहाँ पर 4 लौंग, 5 काली मिर्च और 1 दालचीनी का टुकड़ा ऐड किया है और साथ में डालेंगे आधा चम्मच जीरा। अगर आप खड़े मसाले नहीं यूज़ करते, पसंद नहीं करते तो आप उसे इजीली स्किप कर सकते हैं, उसकी जगह आप पिसा हुआ गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। और थोड़ी सी डाली है मैंने यहाँ पर हींग और 1 चम्मच डालेंगे यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन। और साथ ही मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ की प्याज को चॉप करके डाला है और इस तरह से इसको हमें फ्राई कर लेना है। प्याज हमें बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करनी है बहुत अच्छे से। और गैस की फ्लेम हम यहाँ पर हाई रखेंगे। बस इस तरह से इसको चलाते हुए देखिए बहुत अच्छे से गोल्डन कलर आ चुका है हमारे प्याज में। अब इसी टाइम पर हम इसमें जो हमने प्याज टमाटर का पेस्ट बनाया था इसको ऐड कर देना है और इसको भी बहुत अच्छे से हमें भून लेना है। अब इसमें जाएंगे अपने घर के बेसिक मसाले। आधा चम्मच डालेंगे इसमें हम लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ी कम डाली हूँ यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर, 1.5 चम्मच जाएगा यहाँ पे पिसा हुआ धनिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे इसमें हम नमक और 1 चम्मच डाली हूँ मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च। इससे कलर बहुत अच्छा आता है, तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें, नहीं तो आप इसे इजीली स्किप कर सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च को। और इसको बहुत अच्छे से हमें भून लेना है। मसाला अच्छा भुना होता है तो हमारी सब्ज़ी बहुत स्वाद बनती है। तो गैस की फ्लेम हमें हाई रखनी है और मसाला बहुत अच्छे से हमें ऑयल सेपरेट होने तक इसे भून लेंगे। देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। इसमें अब मैं ऐड करूँगी आधा बाउल यानी आधी कटोरी दही। ये घर का दही है, फ्रेश एकदम। और इसको भी हम अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। जब भी आप किसी भी सब्जी में मसाले में मतलब दही ऐड करते हो तो आप इसे कंटिन्यू चलाएं आधा मिनट तक, ताकि हमारा दही फटे नहीं और अच्छे से मसाले में रम जाए। तो देखिए बहुत अच्छे से हमारा मसाला भुन चुका है। इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच कसूरी मेथी, हाथों से क्रश करके डाल रही हूँ उस तरह से मैं। बस इसको भी बहुत अच्छे से हमें कर देना है मिक्स। मसाला हमारा लगभग भुन चुका है, देखिए बहुत अच्छे से मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपना पिसा हुआ पालक का पेस्ट। अब पालक का पेस्ट डालते ही ना पालक थोड़ा सा ना उछलता है, मतलब छींटे देता है, तो उसको बहुत केयरफुली अब बनाएं। इस तरह से हल्के हाथ से इसको हम चलाएंगे। गैस की फ्लेम इस टाइम पर आप मीडियम कर सकते हैं। हाई फ्लेम पे छींटे उठती हैं, मतलब मुंह पे आने के थोड़े से चांसेस रहते हैं, तो गैस की फ्लेम को थोड़ा सा लो कर दें और इस तरह से इसको मिक्स कर लें। अब हमें क्या करना है, सब मसाला मिक्स करने के बाद इसको ना हम ढककर पकाएंगे 10 मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर, ताकि ये धीमी धीमी आंच पर अच्छे से भुन सके। देखिए 10 मिनट बाद मैं आपको दिखा दूँ कितने अच्छे से हमारा पालक भुन रहा है। चाहे तो आप बीच में एक आध बार इसको चला सकते हैं। देखिए पालक ने तेल छोड़ दिया है, बहुत अच्छे से हमारा मसाला भुन चुका है और पालक भी बहुत अच्छे से भुन रहा है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अदरक और हरी मिर्च बारीक कटा हुआ। अगर आप पसंद करते हैं तो इसे ज़रूर ऐड करें, अगर आपको मुंह में अच्छा नहीं लगता है आना तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और जो हमने पानी में भिगो के पनीर रखा था वो भी इस टाइम पर हम ऐड कर देंगे। इस तरह से पालक को आप लो फ्लेम पर छोड़ दें, बहुत अच्छे से अपने आप ही ये भुन जाता है। और इसमें पनीर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। बहुत क्विक रेसिपी है दोस्तों, फेस्टिव सीजन चल रहा है तो इसे ज़रूर ट्राई करें। अब इसे हम 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर दोबारा पकाएंगे, ताकि पनीर अच्छे से हमारा पालक के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए, बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाए। अब देखिए हमारा पालक पनीर बहुत अच्छे से बन चुका है। आप चाहें तो इस टाइम पर इसे सर्व कर सकते हैं, एकदम रेडी है ये। लेकिन हम इसमें एक्स्ट्रा टेस्ट लाने के लिए इसमें लगाएंगे बढ़िया सा एक तड़का। यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन में 2 चम्मच देसी घी लिया है और 1 चम्मच डाला है मैंने इसमें बटर।
और इसमें अच्छा सा कलर लाने के लिए मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो। और थोड़ा सा डालूंगी मैं यहाँ पर अदरक का लच्छा। इस तरह से ना डालकर हम इसमें तड़का लगा देंगे बहुत अच्छा सा। वैसे तो तेल बहुत है हमारे पालक पनीर में, लेकिन देसी घी और बटर के तड़के से बहुत अच्छा टेस्ट होता है हमारे पालक में। तो तैयार है हमारा पालक पनीर, बहुत टेस्टी, बहुत हेल्दी। तो आप इस फेस्टिव सीज़न इसको ज़रूर ट्राई करें। तो अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताया करें दोस्तों आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। इस तरह से हम इसको सजा लेंगे। मैंने यहाँ पर पालक पनीर में थोड़ा सा बटर डाला है और इसको मैं अदरक और हरी मिर्च के लच्छे से इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर दूंगी। देखिए लग रहा है ना इतना सुंदर। तो आप इसे बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव।